अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन टिक्का। उसके लिए हमने लिया है आधा किलो चिकन, 2 लीमू का रस, लहसुन अदरक का पेस्ट, आधा पाव दही और चिकन टिक्का मसाला। चिकन पे मैंने इस तरह से कट्स लगा लिए हैं ताकि मसाला अच्छे से जज़्ब हो जाए इसके अंदर। अब इसके अंदर हम दही डालेंगे। अब इसके अंदर जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट। 1 खाने का चमचा लहसुन लिया है, 1 खाने का चमचा अदरक का पेस्ट। अब हम इसमें डाल देंगे लेमन जूस और एंड में डाल देंगे चिकन टिक्का मसाला। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और 2 घंटे मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। पैन में 2 चमचे घी डालें या आप लोग ऑयल भी डाल सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें हम चिकन डालेंगे। थोड़ी सी देर के लिए इसको कवर कर देंगे। जब तक ये ड्राई ना हो जाए इसको पकने देंगे अच्छे तरीके से। ये ड्राई हो चुका है। अब हम इसके अंदर धुआं लगाएंगे। मैंने इसको पराठे के साथ सर्व किया है। आप लोग इसको राइस के साथ भी खा सकते हैं। उम्मीद है आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई होगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।